खराटे का इलाज जब आदत बदलेंगी, अपने तर्ज़ ज़िंदगी बदलेंगे, अपने मामलात को बेहतर करेंगे, अपने खाने पीने को बेहतर करेंगे, अपने सोने जागने के टाइम को बेहतर करेंगे, अपनी जितनी भी जो मामलात हैं उनको बेहतर जब कर लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ये ठीक हो जाएंगे। बेशुमार लोगों को उनकी तर्ज़ ज़िंदगी बेहतर करने के लिए और फिर उनको जो उनकी ज़िम्मेदारियाँ, जो हर वक्त डिप्रेशन में रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, उनको जब स्ट्रेस को ख़त्म करने के लिए जो फार्मूला बताया गया, तो जो तरीके बताए गए, जो उनको उनकी बातें सुनकर उनको सॉल्यूशन बताया गया कि आप ऐसे नहीं, आप इस तरह से अपने मामलात को निपटा लें, तो उनके अंदर ये ख़त्म होगी बात।